नमस्कार। होली की आप सबको ढेर सारी शुभकामनाएं। आप सबके जीवन में हमेशा रंग बिरंगे कलर्स बने रहें, यही मेरी कामना है। आज हम जो बात कहने जा रहे हैं उसको आप थोड़ा न्यूट्रल होकर के सुनिए। न्यूट्रल से मेरा मतलब है कि इसको आप एक स्त्री पुरुष के रूप में न लीजिए, आप इसको एक सामान्य व्यक्ति के रूप में लीजिए। जब आप इसको एकदम सामान्य होकर के न्यूट्रल होकर के सुनेंगे तभी निष्पक्ष हो पाएंगे। जब आप निष्पक्ष हो पाएंगे तभी आप किसी चीज़ को सही जज कर सकते हैं। ये जो कविता मैंने लिखी है एक विधवा स्त्री को ध्यान में रखते हुए लिखी है, तो ज़्यादा डिटेल में ना बताते हुए मैं इसको सुनाने का ही प्रयास करती हूँ आपको। आज फागुन है, फिर बिना रंगों के क्यों बैठी हो, विधवा हो क्या तुम। आज फागुन है, फिर बिना रंगों के क्यों बैठी हो, विधवा हो क्या तुम। क्यों अफसोस मनाती हो वैधव्य का, प्रकृति तो हर साल विधवा होती है पतझड़ में। क्यों अफसोस मनाती हो वैधव्य का, प्रकृति तो हर साल विधवा होती है पतझड़ में। झाड़ देती है उन पत्तों को, उन पल्लवों को, जिनको गुरूर होता है कि उसका श्रृंगार इनसे है। झाड़ देती है उन पत्तों को, उन पल्लवों को, जिनको गुरूर होता है कि उसका श्रृंगार इनसे है। फिर भर लेती है नया रंग, नई उमंग, और गाने लगती है फाग झूम झूम के। फिर भर लेती है नया रंग, नई उमंग, और गाने लगती है फाग झूम झूम के। जब प्रकृति सिखाती हर साल रंग भरना, तो तुम क्यों युगों युगों से वैधव्य का दंश झेल रही हो। जब प्रकृति तोड़ देती है सबका घमंड, तो तुम किसका झूठा आवरण धो रही हो। तुम ढो रही हो आवरण उन शास्त्रों का, उन पुराणों का, जिसे किसी पुरुष ने रचा था तुम्हें गुलाम बनाने के लिए, और लिख दिया था मेरे जाने के बाद तुम कोई रंग छू भी नहीं सकती। तो पतझड़ की तरह तुम भी झाड़ दो इन बंदिशों को, तो पतझड़ की तरह तुम भी झाड़ दो इन बंदिशों को, और तोड़ दो घमंड उन पुराणों का, उन शास्त्रों का, और उसके रचयिता का। और तोड़ दो घमंड उन पुराणों का, उन शास्त्रों का, और उसके रचयिता का। तुम उठो और खुद चुन लो रंग अपने लिए, जैसे प्रकृति चुनती है अपने लिए। तुम उठो और खुद चुन लो रंग अपने लिए, जैसे प्रकृति चुनती है अपने लिए। और नहा लो इन रंग बिरंगे रंगों से, फिर देखो कैसे खिलता है रूप तुम्हारा फागुन का। और नहा लो इन रंग बिरंगे रंगों से, फिर देखो कैसे खिलता है रूप तुम्हारा फागुन का।